अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो के अंदर आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि देखें डॉवलेंस की सी ग्लो की एक नई सीरीज़ लॉन्च हुई है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की। इस वॉशिंग मशीन की अनबॉक्सिंग हमने की है, चैनल पर कंप्लीट वीडियो हम अपलोड कर रहे हैं और तमाम इन्फॉर्मेशन इसके हवाले से कैसे इसको चलाते हैं, इसमें क्या फ़ंक्शन है और डॉवलेंस कंपनी ने इसके अंदर क्या चीज़ नई ऐड की है, इस वीडियो के अंदर हम आपको ये सब कुछ बताने वाले हैं। आप लोगों को हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, चैनल पर विज़िट करना है कंप्लीट वीडियो देखने के लिए। और इसके अलावा हमने और भी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की अनबॉक्सिंग की है, उसके रिव्यूज़ दिए, तो वो वीडियो भी आपको दिख जाएगी। हायर की 1789 मॉडल के बारे में भी हमने डिटेल बताई है। तो सी ग्लो की डॉवलेंस की नई सीरीज़ आई है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, कंप्लीट वीडियो चैनल पर लाजमी देखें। थैंक यू।